क्या फोन साउंड से चार्ज हो सकता है? यस, हो सकता है। एक ऐसा फोन जो कि आपकी नॉइज एनर्जी से चार्ज होगा। उससे पहले अगर आप इंडिया से हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और अगर अदर कंट्री से हो तो लाइक करो। तो हाल ही में Xiaomi कंपनी ने पेटेंट किया है। पेटेंट मतलब उन्होंने टेक्नोलॉजी से जुड़ी सारी फाइलें गवर्नमेंट को सबमिट करके उसकी कॉपीराइट ले ली है, ताकि उनकी ये टेक्नोलॉजी कोई कॉपी ना कर सके। अगर ये फ़ोन लॉन्च हो जाती है तो कंपनी तो पीक पर जाएगी, लेकिन ये एक रिवॉल्यूशन होगा नेक्स्ट जनरेशन के लिए। बाकी आप बताओ कमेंट सेक्शन में, अगर ऐसी फ़ोन लॉन्च होती है तो आप खरीदना पसंद करोगे?